Health Standard. Today we are starting with the first lecture, that is first chapter, respiration and circulation. Although both these processes are quite different from each other, respiration is a different process and circulation is the different process, but both the processes, they are synchronized with each other. That is why we are going to study both the titles in the same chapter. So first of all, before starting with the detail, you should know the meaning of the title. What do you mean by respiration and what do you mean by circulation? Starting with the respiration. Now what actually the respiration is? Respiration can be defined as generally what we have studied in the school, that the process of intake of oxygen and giving out carbon dioxide is called as respiration. But remember, this is not only the respiration. This is a part of respiration simply called as breathing. Breathing is a part of respiration, will not be defined, will not be considered as a complete respiration. So the process of intake of oxygen and giving out carbon dioxide, yani oxygen andar lena aur carbon dioxide bahar chhodna, sirf itna process hi respiration nahi hai. Respiration mein iske ilawa aur bhi bahut si cheeze hain jo is chapter mein humko padhni hai. Now how do we define respiration? Respiration basically is a biochemical process in which organic food, generally glucose, is oxidized in the presence of oxygen to liberate the energy. The energy which comes out, is stored in the form of ATP. This is a very common and simple definition for respiration. Later on, we'll study the detail of respiration in this chapter. Now, the second part is circulation. Circulation is the second half of this chapter. Okay, circulation means, circulation is a transporting media, is a transporting mechanism present in our body, which is responsible for transporting the different material, different components from one part of the body to the other part of the body. A very good example, as we know, we have the blood in the body. Blood is present within the blood vessels and heart is a pumping organ. So with the help of this complete mechanism, what happens? The blood circulates in the entire body. Why do we study both this chapter together? Because in respiration, oxygen and carbon dioxide, which is considered as respiratory gases, is transported with the help of blood circulation. That is why we are studying both the titles in the same chapter. Now, starting with the definition of respiration, starting with the details of respiration. As we know, for performing any activity, for performing any simplest activity, we need energy. Without energy, we cannot perform a single movement. Even blinking of eye is not possible without energy. We can't even smile without energy. We can't even cry without energy. We can't move our fingers without energy. So for everything we need energy. And the usable energy which is present in our body is nothing but the ATP. As you know, ATP, adenosine triphosphate, present in our body, present in our cells rather, they are considered as energy currency. They are responsible for providing energy for the various activities. Okay. Now, ATP, adenosine triphosphate, ये हमारी body में कहाँ से आती है? कैसे इसका formation होता है? ATP के formation का जो process है, actual में वो ही respiration है. In 11th standard, you have studied the chapter respiration in plant. उसमें आपको मालूम है कि how glucose is converted into ATP. In the several steps you have studied, in the first step glycolysis, ATP is converted into pyruvate. In the second step, pyruvate is converted into acetyl. In the third step, acetyl is converted into NADH2 and FADH2. Then NADH2 and FADH2 in the last step is finally converted into ATP. So you have studied four sequential stages in respiration, 11th standard. Usme pehla tha glycolysis, dusra tha acetylation, teesra tha Krebs cycle aur chautha tha ETS. To ye charo mechanism aapne 11th mein padhe hain. By the way, respiration ka definition humko samajhna hai. Bachcho, respiration is intracellular process. Matlab ye hamesha
सेल के अंदर होता है, जो एक्चुअल रेस्पिरेशन है जिसे हम सेल्युलर रेस्पिरेशन कहते हैं, इंटरनल रेस्पिरेशन कहते हैं, वो सेल के अंदर होता है। सेल के अंदर, इंसान पर ये सेल है, अभी सेल के अंदर रेस्पिरेशन होगा, सेल के अंदर रेस्पिरेशन होगा, इफ दिस इज अ सेल। अभी सेल के अंदर ग्लूकोज, जनरली ग्लूकोज, इन द एब्सेंस ऑफ ग्लूकोज इवन लिपिड्स एंड प्रोटीन कैन ऑल्सो बी यूज, बट एट प्रेजेंट वी आर कंसिडरिंग ग्लूकोज बिकॉज इट इज द मोस्ट कॉमन सबस्ट्रेट, इट इज द मोस्ट कॉमन थिंग विच इज यूज इन रेस्पिरेशन, राइट। अभी हमारे सेल में ग्लूकोज कहां से आया, सेल में ग्लूकोज कहां से आया, आपको थोड़ा याद करना होगा। 11th स्टैंडर्ड में आपने ह्यूमन न्यूट्रिशन वाला चैप्टर पढ़ा था, ह्यूमन न्यूट्रिशन वाले चैप्टर में इफ यू रिमेम्बर, व्हेन वी कंज्यूम कार्बोहाइड्रेट, जनरली वी ईट स्टार्च, हम स्टार्च खाते हैं, चावल है, आलू है, जिसमें स्टार्च प्रेजेंट है, स्टार्च डाइजेस्ट होके बनता है माल्टोज, माल्टोज डाइजेस्ट होके बनता है ग्लूकोज। हम कोई भी कार्बोहाइड्रेट कंज्यूम करते हैं, जनरली डाइजेस्ट होके ग्लूकोज बन जाता है, और वो ग्लूकोज जो हमारे एलिमेंट्री कैनाल में फॉर्म होता है, ब्लड में एब्जॉर्ब होता है, फिर सेल में उसका इंडिविशन होता है, सेल में वो एसिमिलेट होता है। बाय द वे, तो ग्लूकोज हमारी सेल में आता है बाय मींस ऑफ न्यूट्रिशन, जो आपने 11th स्टैंडर्ड में पढ़ा था, हमने जो खाना खाया उस खाने के थ्रू हमारी सेल को ग्लूकोज मिल गया। अभी सेल को ग्लूकोज मिला है, सेल को ग्लूकोज मिला है, राइट। नाउ दिस ग्लूकोज, ग्लूकोज विल बी कंसिडर्ड एज अ, आई मीन यू कैन से इट इज अ पोटेंशियल ऑफ द सेल एज फार एज एनर्जी इज कंसर्न, इससे एनर्जी बन सकती है, मगर ये खुद एनर्जी नहीं है, इसके पास एनर्जी है, इसके पास एनर्जी है, मगर ये यूजेबल फॉर्म में नहीं है, यूजेबल फॉर्म में एनर्जी एटीपी होती है। तो ये ग्लूकोज को ऑक्सीडाइज किया जाएगा, इसको ब्रेक डाउन किया जाएगा इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। नाउ ऑक्सीजन मे बी यूज्ड और मे नॉट बी यूज्ड, एज यू हैव स्टडीड 11th स्टैंडर्ड में आपने एरोबिक रेस्पिरेशन और एनारोबिक रेस्पिरेशन नाम सुना है। अगर ऑक्सीजन यूज होगा, जनरली इन ऑल दी हायर ऑर्गेनिज्म इंक्लूडिंग ऑल दी प्लांट्स एंड ऑल दी एनिमल्स, दे यूज ऑक्सीजन, जितने भी प्लांट और जितने भी एनिमल है, जनरली दे यूज ऑक्सीजन विथ फ्यू एक्सेप्शन, एक्सेप्शन को साइड में रखो, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो एनारोबिकली रेस्पायर करते हैं, कभी कभी प्लांट की सीड्स या फ्लावरिंग बर्ड्स एनारोबिकली रेस्पायर करते हैं, कभी कभी मसल्स एनारोबिकली रेस्पायर करती हैं, उसे जाने दो। जनरली ग्लूकोज इज ऑक्सीडाइज्ड इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। ये ऑक्सीजन कहां से आया, ये ऑक्सीजन कहां से आया, ये वही ऑक्सीजन है जो ऑक्सीजन हम इनहेल करते हैं, ये वही ऑक्सीजन है जो ऑक्सीजन हम इनहेल करते हैं, इनहेल किया, व्हेन वी इंस्पायर ना, व्हेन वी इंस्पायर, तो हवा जो होती है ये हमारी नॉस्ट्रिल से, दैट इज नेजल ओपनिंग से, नेजल कैविटी, उसके बाद फैरिंग्स, उसके बाद लैरिंग्स, उसके बाद ट्रकिया, उसके बाद ब्रोंकाई, ब्रोंकाई डिवाइड्स टू फॉर्म सेकेंडरी टर्शियरी ब्रोंकाई, फाइनली इट मेक्स द ब्रोंक्यूल विच इज कवर्ड बाय न्यूमरस स्मॉल सैकलाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड एज अल्वियोलाई। अल्वियोलाई इज फर्दर कवर्ड बाय न्यूमरस फाइन ब्लड वेसल्स, अल्वियोलाई के ऊपर बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं। ओके, अभी ये ऑक्सीजन व्हेन वी इंस्पायर, जब हम हवा अंदर लेते हैं तो उसके जरिए हमें ऑक्सीजन मिलता है, पूरी हवा अंदर जाती है लेकिन हवे में जो ऑक्सीजन है सिर्फ वही डिफ्यूज होकर ब्लड में जाएगा, पूरी हवा ब्लड में नहीं जाएगी। क्यों बाकी की हवा ब्लड में नहीं जाएगी, उसका रीजन भी हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी आप इतना याद रखिए कि जो ऑक्सीजन हमने, जो हवा हमने कंज्यूम की, उस हवा में जो ऑक्सीजन है, वो ऑक्सीजन डिफ्यूज होके, वो ऑक्सीजन डिफ्यूज होके हमारी, हमारे ब्लड में और हमारी सेल्स में पहुंचेगा। बाय द वे, अभी ये ऑक्सीजन हमारी सेल में आया। नाउ ग्लूकोज इज ऑक्सीडाइज्ड इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, ग्लूकोज इज ऑक्सीडाइज्ड इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। अभी इसका रिएक्शन होगा, इस रिएक्शन में नो डाउट सम अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड विल बी फॉर्म्ड, सम अमाउंट ऑफ वॉटर विल बी फॉर्म्ड, एंड इन दिस रिएक्शन सर्टन अमाउंट ऑफ एनर्जी लिबरेट्स। इस रिएक्शन में ग्लूकोज में जो एनर्जी थी वो एनर्जी रिलीज हुई, ये एनर्जी जो रिलीज हुई है ये एनर्जी वेस्ट ना हो जाए, ये एनर्जी बेकार ना चली जाए, जाया ना हो जाए, इसलिए इस एनर्जी को स्टोर किया जाएगा इन द फॉर्म ऑफ एटीपी। इस एनर्जी के थ्रू एटीपी का फॉर्मेशन होता है।
तो बच्चों ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल जब ऑक्सीडाइज होता है, ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल जब ऑक्सीडाइज होता है तो ग्लूकोज के एक मॉलिक्यूल के ऑक्सीडेशन से 38 एटीपीज का फॉर्मेशन होता है, 38 एटीपीज प्रोवाइडेड अगर ऑक्सीजन है तो. दैट मीन्स इन एरोबिक रेस्पिरेशन वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज इज कैपेबल ऑफ मेकिंग 38 मॉलिक्यूल्स ऑफ एटीपी. ओके, तो ये सेल के अंदर होने वाला रिएक्शन है, ये सेल के अंदर रिएक्शन हुआ. ओके, अभी इस रिएक्शन को वी कैन राइट एग्जैक्टली इन द फॉर्म ऑफ इक्वेशन. इसका इक्वेशन, रेस्पिरेशन का जनरल इक्वेशन क्या है, ग्लूकोज दैट इज C6H12O6 ग्लूकोज इज ऑक्सीडाइज इन द प्रेजेंस ऑफ 6 मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन. एक ग्लूकोज को ऑक्सीडाइज करने के लिए 6 ऑक्सीजन मॉलिक्यूल की जरूरत पड़ती है. दिस मेक्स 6 मॉलिक्यूल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड प्लस 6 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर प्लस 38 मॉलिक्यूल्स ऑफ एटीपी. इससे 38 एटीपीज का फॉर्मेशन होता है. ये रेस्पिरेशन का ओवरऑल इक्वेशन है. ओके, तो रेस्पिरेशन का डेफिनेशन जो मैंने आपको बताया, रेस्पिरेशन इज इंट्रासेल्युलर प्रोसेस इन विच ऑर्गेनिक फूड दैट इज ग्लूकोज इज ऑक्सीडाइज इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन टू लिबरेट एनर्जी. द एनर्जी विच कम्स आउट इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ एटीपी. दिस इज जो हमने लिखा है उसी को सेंटेंस में बोलना है. दैट इज द डेफिनेशन ऑफ रेस्पिरेशन. वंस अगेन, द ग्लूकोज इट इज अ इंट्रासेल्युलर प्रोसेस, नो डाउट इट इज अ बायोकेमिकल रिएक्शन ऑल्सो. इट इज इंट्रासेल्युलर प्रोसेस, इट इज अ बायोकेमिकल रिएक्शन इन विच ग्लूकोज इज ऑक्सीडाइज टू ग्लूकोज इज ऑक्सीडाइज इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन टू लिबरेट एनर्जी. द एनर्जी विच कम्स आउट इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ एटीपी. सो दिस इज द ओवरऑल इक्वेशन फॉर रेस्पिरेशन. नाउ व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ रेस्पिरेशन. बच्चों रेस्पिरेशन, जैसे मैंने पहले ही कहा कि रेस्पिरेशन के बिना कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करना पॉसिबल नहीं है. वन सिंपलेस्ट एग्जाम्पल, आपका मोबाइल बिना चार्जिंग का, अगर बैटरी जीरो है तो इट इज ऑफ नो यूज. सिमिलरली अगर आपकी बॉडी में एटीपी नहीं है तो आप भी किसी काम के नहीं है, यानी आप कोई भी फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर सकते. इवन एट रेस्ट, जब हम रेस्ट कर रहे होते हैं तो भी हमारी बॉडी के अंदर के कुछ मैकेनिज्म चल रहे होते हैं, उसके लिए भी वी नीड एनर्जी, वी नीड एटीपी. नाउ अभी इसको पूरा समराइज करके मैं आपको वापिस से एक बार समझाता हूं. लिसन केयरफुली. हाँ, नाउ लिसन हियर. फॉर एग्जाम्पल, दिस इज अवर डाइजेस्टिव सिस्टम. ये हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है, जिसको 11th में आपने पढ़ा था. डाइजेस्टिव सिस्टम हैज एलिमेंट्री कैनाल एंड एसोसिएटेड डाइजेस्टिव ग्लैंड्स. एज यू नो अबाउट द एलिमेंट्री कैनाल, ये हमारी बक्कल कैविटी है, फैरिंग्स है, ईसोफेगस है, ये हमारा स्टमक है, उसके बाद ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, उसके बाद दिस इज द लार्ज इंटेस्टाइन. लार्ज इंटेस्टाइन कंटिन्यू इनटू द रेक्टम और उसके बाद फाइनली एनस है. दिस इज द कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल. ये एलिमेंट्री कैनाल है. बच्चों यहां से फूड हम अंदर लेते हैं. द प्रोसेस ऑफ इनटेक ऑफ फूड इज कॉल्ड एज इंजेशन. खाना अंदर गया, अंदर जाने के बाद खाना बक्कल कैविटी में, फैरिंग्स में, स्टमक में और स्मॉल इंटेस्टाइन में इसका डाइजेशन होता है. डाइजेशन होता है, यहाँ पे फूड का डाइजेशन होगा. डाइजेशन मीन्स व्हेन द कॉम्प्लेक्स फूड इज कन्वर्टेड इनटू सिंपल फॉर्म, दैट इज कॉल्ड एज डाइजेशन. जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म है, जैसे हमने खाने में प्रोटीन खाया, इट डाइजेस्ट टू फॉर्म अमाइनो एसिड. हमने खाने में स्टार्च खाया, इट डाइजेस्ट टू फॉर्म ग्लूकोज. सो दैट विल बी द सिंपल, आई मीन दिस इज द मैकेनिज्म ऑफ कन्वर्टिंग कॉम्प्लेक्स फूड इनटू सिंपल फॉर्म. तो बच्चों यहाँ पे डाइजेशन होता है, डाइजेशन होता है, डाइजेशन होता है. डाइजेशन के बाद एज यू नो, जो डाइजेस्टेड फूड होगा, जो डाइजेस्टेड फूड होगा मतलब जो सिंप्लीफाइड फूड होगा, वो हमारे एलिमेंट्री कैनाल यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल से एब्जॉर्ब होगा. स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल से एब्जॉर्ब होगा. सो दिस मैकेनिज्म इज कॉल्ड एज एब्जॉर्प्शन. दिस मैकेनिज्म इज कॉल्ड एज एब्जॉर्प्शन. यहां से फूड अंदर जाएगा,
तो जो हमने खाना खाया था, हमने प्रोटीन खाया था, प्रोटीन डाइजेस्ट होकर अमाइनो एसिड बन गई, तो वो अमाइनो एसिड यहाँ से एब्जॉर्ब होगी, हमने स्टार्च खाया था वो डाइजेस्ट होकर ग्लूकोज बन गया, तो वो ग्लूकोज यहाँ से एब्जॉर्ब होगा। अब ये अमाइनो एसिड, ग्लूकोज, फैटी एसिड, ग्लिसरॉल, जो भी सिंपल फूड है ना, ये सिंपल फूड विद द हेल्प ऑफ ब्लड सर्कुलेशन, विद द हेल्प ऑफ ब्लड सर्कुलेशन, ये सिंपल फूड कहां तक पहुंचेगा? ये सिंपल फूड पहुंचेगा हमारी सेल्स तक। ये हमारी सेल है। अब सेल के अंदर आ गया सिंपल फूड, सेल में आ गया सिर्फ, फॉर एग्जाम्पल सिंपल फूड इज ग्लूकोज, जो मैंने आपको पहले बताया था। हमने खाना खाया, इंजेशन, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, और सेल में सिंपल फूड का कलेक्ट होना इज कॉल्ड एज एसिमिलेशन, इज कॉल्ड एज एसिमिलेशन। सो द सिंपल फूड लाइक ग्लूकोज, अमाइनो एसिड, फैटी एसिड, ग्लिसरॉल एंड न्यूमरस अदर कंपोनेंट्स व्हिच इज एक्युमुलेटेड इन द सेल इज कॉल्ड एज, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज एसिमिलेशन। यहां पे ये आपने 11th में पढ़ा था। अब मुझे कुछ और बताना है। देखो बच्चों, नाउ एज यू नो दिस इज द डाइजेस्टिव सिस्टम, इमेजिन ये हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम है जो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम। ये हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम है। ओके, नाउ रेस्पिरेटरी सिस्टम में, रेस्पिरेटरी सिस्टम में फॉर एग्जाम्पल ये हमारा ये नॉस्ट्रिल है, नॉस्ट्रिल दैट इज द नोज, नोज की जो ओपनिंग है उसके अंदर की ये कैविटी, नेजल कैविटी, उसके बाद फैरिंग्स, यहाँ पे लैरिंग्स है, लैरिंग्स के बाद ट्रकिया है, देन ब्रोंकस है, फिर लंग्स में ये कंटिन्यू होती है इसकी ब्रांचेस, एंड फाइनली न्यूमरस अल्वियोलाइज प्रेजेंट। ये रहा डायग्राम हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम का। नाउ व्हेन वी इनहेल, व्हेन वी इनहेल, जब हवा हम अंदर लेते हैं, जब हवा हम अंदर लेंगे, यहां से पूरी हवा अंदर जाती है, यहां से एयर अंदर जाती है, सिर्फ ऑक्सीजन अंदर जाता है ऐसी बात नहीं है, पूरी हवा अंदर जाती है। हवा में ऑक्सीजन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, नाइट्रोजन भी है, वाटर वेपर्स भी हैं, और बहुत सारे पोल्यूटेंट्स भी हैं, वॉट एवर। तो ये पूरी एयर अंदर जाती है, पूरी एयर यहाँ से पास होते हुए नॉस्ट्रिल से नेजल कैविटी, नेजल कैविटी से फैरिंग्स, लैरिंग्स, ट्रकिया, ब्रोंकस, सेकेंडरी ब्रोंकाई, टर्शियरी ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल, और फाइनली अल्वियोलाई। हमारे अल्वियोलाई में हवा आ गई, एयर अल्वियोलाई में आ गई। ना समझाने के लिए, ये एक अल्वियोलाई मैं यहाँ से मैग्निफाई करके, जूम करके आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। दिस इज द सिंगल अल्वियोलाई, ये एक अल्वियोलाई है। अब इस अल्वियोलाई में जो एयर एंटर हुई है बच्चों, इस एयर में बहुत सारी गैसेस हैं, उसमें से एक गैस है ऑक्सीजन। इस अल्वियोलाई में जो एयर एंटर हुई है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी है, नाइट्रोजन भी है, वाटर वेपर्स भी है, और बहुत सी दूसरी गैसेस भी है, इसमें ऑक्सीजन भी है, इसमें ऑक्सीजन भी है। नो व्हाट हैपन, अभी इस अल्वियोलाई के बाहर ना ब्लड कैपिलरीज होती है, अल्वियोलाई के बाहर ब्लड वेसल्स होती है, ब्लड कैपिलरीज होती है। तो जो और ब्लड, ये ब्लड कैपिलरीज के अंदर क्या है, इसके अंदर ब्लड है, ब्लड में क्या है, आरबीसी है, आरबीसी में क्या है, हीमोग्लोबिन है। रिमेम्बर ये ब्लड कैपिलरीज है, यानी ब्लड वेसल्स है विच इज प्रेजेंट अराउंड द अल्वियोलाई। ये अल्वियोलाई है जो हमारे लंग्स में है, और ये ब्लड कैपिलरीज है जो अल्वियोलाई के बाहर प्रेजेंट है। अब ब्लड कैपिलरीज में ब्लड है, ब्लड में आरबीसी है, आरबीसी में हीमोग्लोबिन है। हीमोग्लोबिन हैज अ ग्रेट एफिनिटी फॉर ऑक्सीजन। इन शॉर्ट, हीमोग्लोबिन को ऑक्सीजन से बड़ी मोहब्बत है, बड़ा लगाव है, बहुत अट्रैक्शन है। तो जब यहाँ पर एयर आती है, यहाँ पर एयर आती है, हीमोग्लोबिन यहाँ पर है, तो हीमोग्लोबिन के अट्रैक्शन की वजह से और गैस के पार्शियल प्रेशर में जो डिफरेंस है उसके वजह से ये हीमोग्लोबिन ने ऑक्सीजन को अपने पास बुला लिया, हीमोग्लोबिन ने ऑक्सीजन को अपने पास बुला लिया। अब ये हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन दोनों कंबाइंड हो गए, ये बन गए HbO2 कॉल्ड एज ऑक्सीहीमोग्लोबिन। अब ये ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन की जोड़ी दैट इज ऑक्सीहीमोग्लोबिन। ये ऑक्सीहीमोग्लोबिन यहां से बहता हुआ ब्लड वेसल से डिफ्यूज होता हुआ कहां तक जाएगा? ऑक्सीहीमोग्लोबिन पहुंच गया सेल्स तक पहुंचा। अभी सेल ने देखा कि सेल के पास कौन आया है,
ऑक्सी हीमोग्लोबिन यानी हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन की जोड़ी जो है उसको ऑक्सी हीमोग्लोबिन कहते हैं। अब इस सेल को ऑक्सीजन की जरूरत है, सेल को ऑक्सीजन की डिमांड है, नीड है, तो सेल ने ऑक्सीजन के लिए अट्रैक्शन दिखाना शुरू किया, अपनी तरफ अट्रैक्ट करना शुरू किया। तो इस अट्रैक्शन की वजह से बच्चों, इस अट्रैक्शन की वजह से ऑक्सीजन अंदर चला गया, ऑक्सीजन अंदर चला गया, हीमोग्लोबिन बाहर रह गया। अब ये बाहर अकेला पड़ा हुआ हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन बाहर है, ऑक्सीजन अंदर चला गया। अभी ये हीमोग्लोबिन अकेला है, बाहर रुका हुआ है, इंतजार कर रहा है। बाय द वे अभी जो ऑक्सीजन अंदर आया, ये ग्लूकोज के साथ रिएक्ट हो जाएगा, जैसा इक्वेशन आपने पहले पढ़ा था, ग्लूकोज के साथ रिएक्ट होगा। और इस रिएक्शन में क्या बनता है, इस रिएक्शन में बनता है कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी, इन सभी चीजों का फॉर्मेशन होता है। अब यहाँ पे जो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, दिस कार्बन डाइऑक्साइड इज नॉट सेफ फॉर द सेल, इट इज इन अदर वर्ड यू कैन से इट इज अ टॉक्सिक कंपोनेंट, ये सेल के लिए सेफ नहीं है। तो सेल क्या करेगी, अपने इस गंदगी को यानी कार्बन डाइऑक्साइड को इसने दे दिया, किसको दे दिया, हीमोग्लोबिन को दे दिया, हीमोग्लोबिन को चिपका दिया। तो हीमोग्लोबिन जिससे अभी ऑक्सीजन जुदा हुआ था कुछ देर पहले, अब उसको दूसरा ऑप्शन मिल गया जो बहुत अच्छा तो नहीं है मगर काम चलने जैसा है, इसको CO2 मिल गया, राइट, इसको CO2 मिल गया। तो ये हीमोग्लोबिन और कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये दोनों मिल जाएंगे, इसको हम कहेंगे इसको बोलेंगे कार्बमिनो हीमोग्लोबिन, इसको कार्बमिनो हीमोग्लोबिन कहेंगे। ये कार्बमिनो हीमोग्लोबिन यहां से डिफ्यूज होता हुआ, डिफ्यूज होता हुआ, डिफ्यूज होता हुआ वापिस से यहां तक आया, यहां तक आने के बाद यानी HbCO2 यहां पर आया। अब हीमोग्लोबिन की नजर वापिस से ऑक्सीजन पे जाएगी, बिकॉज हीमोग्लोबिन हैज एफिनिटी, उसके दिल में ऑक्सीजन के लिए अट्रैक्शन था, तो हीमोग्लोबिन वापिस से ऑक्सीजन लेना चाहेगा लेकिन उसे पहले CO2 छोड़ना पड़ेगा, वो CO2 को छोड़ देगा अल्वियोलाई में, तो CO2 यहां पर आ गया, नया ऑक्सीजन ये लेगा और ये मैकेनिज्म वापिस से रिपीट होगा। इस तरीके से ये पूरा मैकेनिज्म चलता रहता है, यानी डाइजेस्टिव सिस्टम से आने वाला ग्लूकोज और रेस्पिरेटरी सिस्टम से आने वाला ऑक्सीजन, इनके रिएक्शन की वजह से ये एटीपी का फॉर्मेशन, एनर्जी का प्रोडक्शन होता है। सो दिस मैकेनिज्म इज कॉल्ड एज रेस्पिरेशन, ये एक्चुअल रेस्पिरेशन। रिमेम्बर, रेस्पिरेशन विल ऑलवेज बी एनर्जी रिलीजिंग प्रोसेस, रेस्पिरेशन है तो एनर्जी रिलीज होगा, चाहे वो एरोबिक रेस्पिरेशन हो या एनरोबिक रेस्पिरेशन हो, हर रेस्पिरेशन में एनर्जी लिबरेट होना कंपल्सरी है। ओके, तो बच्चों ये मैंने आपको पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट बताया, व्हाट इज रेस्पिरेशन। ओके, नाउ स्टार्टिंग विद द फर्स्ट साइड हेडिंग, ऑर्गन्स ऑफ रेस्पिरेटरी एक्सचेंज। ऑर्गन ऑफ रेस्पिरेटरी एक्सचेंज मीन्स वो ऑर्गन जो गैस के एक्सचेंज करने में मदद करते हैं, वो ऑर्गन जिनकी मदद से गैस एक्सचेंज होता है उसे हम कहते हैं ऑर्गन ऑफ रेस्पिरेटरी एक्सचेंज। फॉर एग्जाम्पल, हमारे लंग्स में जो एल्वियोलाई है, उस एल्वियोलाई की जो मेम्ब्रेन है, दैट इज अ ऑर्गन ऑफ गैसियस एक्सचेंज। अलग अलग ऑर्गेनिजम्स में अलग अलग टाइप के सरफेस होते हैं। अब कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, उसकी कोई भी सरफेस हो जहां से गैस एक्सचेंज होती है, ऐसा आप जानते हैं। कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जो स्किन के थ्रू गैसियस एक्सचेंज करते हैं, कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनमें गिल्स के थ्रू रेस्पिरेशन होता है, हाई ऑर्गेनिज्म में लंग्स के थ्रू रेस्पिरेशन होता है, कुछ अपनी सेल मेम्ब्रेन से रेस्पायर कर लेते हैं। बाय द वे, उसके क्या फीचर्स है ऑर्गन ऑफ रेस्पिरेटरी एक्सचेंज के, तीन बेसिक फीचर्स याद रखिए। पहला फीचर है लार्ज सरफेस एरिया, कि जो भी सरफेस हो जहां से भी एक्सचेंज होने वाला है उसका सरफेस एरिया ज्यादा होना चाहिए। जितना ज्यादा सरफेस एरिया होगा, एक्सचेंज होने की प्रोबेबिलिटी, एक्सचेंज होने के जो चांसेस हैं वो उतने ही ज्यादा होंगे, उतने ही मैक्सिमम होंगे। अगर सरफेस एरिया बहुत ही कंसाइज होगा तो ऑब्वियसली एक्सचेंज ऑफ गैस जो होगा वो बहुत कम होगा। सेकेंड थिंग, जिस सरफेस से एक्सचेंज हो रहा है वो सरफेस थिन होना चाहिए, वेस्क्यूलर होना चाहिए और परमीएबल होना चाहिए। तीनों का मतलब एक एक करके बताएं,
थिन होना चाहिए, थिन होना चाहिए इन द सेंस जैसे आपने 11th में पढ़ा था कि हमारा जो अल्वियोलाई है, अल्वियोलाई इज मेड अप ऑफ सिंगल लेयर ऑफ स्क्वैमस एपिथेलियम, इट इज मेड अप ऑफ सिंगल लेयर ऑफ स्क्वैमस एपिथेलियम दैट इज फ्लैट एपिथेलियम। अगर यहाँ पे क्यूबॉइड या कॉलमनार एपिथेलियम होता तो वो सरफेस जाड़ी हो जाती, अगर वो सरफेस थिक हो जाती तो गैशियस एक्सचेंज, यहां से जो गैस को डिफ्यूज होना है, अंदर बाहर होना है, वो पॉसिबल नहीं होता। तो जो भी रेस्पिरेटरी सरफेस होगी, जो भी सरफेस होगी, उसका थिन होना जरूरी है। जितनी थिन होगी उतनी ही आसानी से गैस डिफ्यूज होगी। द सेकेंड थिंग, इट शुड बी वेस्क्यूलर, इट शुड बी हाईली वेस्क्यूलर। वेस्क्यूलर इन द सेंस इट इज रिचली सप्लाइड विद द ब्लड वेसल्स, इसमें बहुत सारी ब्लड वेसल्स होती हैं, अभी इसमें कहां पे ब्लड वेसल है बच्चों, इसके बाहर ना, इसके बाहर पूरी ब्लड वेसल की नेटवर्क है, इसके बाहर पूरी कैपिलरीज होती है, ये पूरा हर तरफ कैपिलरीज से कवर्ड होता है। तो इट इज टोटली कवर्ड बाय कैपिलरीज। क्यों कैपिलरीज से कवर होना जरूरी है? बिकॉज जो ऑक्सीजन अल्वियोलाई में आता है वो ब्लड के साथ डिफ्यूज हो सके, ऑक्सीजन डिफ्यूज हो सके, CO2 डिफ्यूज हो सके, तो डिफ्यूजन के लिए ब्लड कैपिलरीज का होना जरूरी है। जितनी ज्यादा ब्लड कैपिलरीज होंगी उतनी ही आसानी से एक्सचेंज ऑफ गैसेस होगा। तो ऑलवेज इट शुड बी वेस्क्यूलराइज्ड, हाईली वेस्क्यूलर होना चाहिए। एंड थर्ड थिंग, परमीएबल। परमीएबल मतलब जिसमें से ऑक्सीजन और CO2 डिफ्यूज हो सके, आ जा सके। अगर ये मेम्ब्रेन भले से थिन होगी लेकिन इम्परमीएबल होगी, इम्परमीएबल मतलब जिसमें से डिफ्यूजन इज नॉट पॉसिबल, तो ऑक्सीजन और CO2 का डिफ्यूजन हो ही नहीं सकता था। तो ये तीनों उसके फीचर्स हैं। एंड द लास्ट पॉइंट इज सरफेस शुड बी मॉइस्ट। जिस सरफेस से गैसियस एक्सचेंज होने वाला है वो सरफेस मॉइस्ट होना चाहिए, वो नम होनी चाहिए, गिल्ली होनी चाहिए। अगर गीली होगी तो ही ऑक्सीजन उस पर ट्रैप होके अंदर की तरफ एब्जॉर्ब होगा। एज यू नो द ऑर्गेनिज्म विच रिस्पायर विद द हेल्प ऑफ स्किन, जैसे फ्रॉग या फिर कोई भी एम्फीबियंस है, उनकी स्किन हमेशा मॉइस्ट रहती है। क्यों? क्योंकि उनको स्किन से रिस्पायर करना है। सो दीज आर द फीचर्स एज फार एज रेस्पिरेटरी सर्फेस और ऑर्गन्स ऑफ रेस्पिरेटरी एक्सचेंज इज कंसर्न। अभी गैशियस एक्सचेंज प्लांट्स में भी होता है। एक छोटा सा पैराग्राफ दिया है प्लांट के बारे में, 3 पॉइंट के फॉर्म में लिखा, एक्सप्लेन कर दूं। अभी प्लांट में भी तो गैशियस एक्सचेंज होता है बेटा। प्लांट में गैशियस एक्सचेंज कैसे होता है? देखो, मैक्सिमम प्लांट जो हायर प्लांट्स हैं उनके लीव्स में, उनके यंग स्टेम में और इन सम अदर पार्ट ऑल्सो दे हैव द माइन्यूट परफोरेशन कॉल्ड एज स्टोमाटा। They have the minute perforation called as stomata. आपने नाम सुना होगा, प्लांट की लीव्स के वेंट्रल साइड में बहुत सारे स्टोमाटा प्रेजेंट होते हैं। स्टोमाटा इज द ओपनिंग मेंट फॉर गैशियस एक्सचेंज, जस्ट लाइक वी हैव द नॉस्ट्रिल, जस्ट लाइक वी हैव द ओपनिंग मेंट फॉर गैशियस एक्सचेंज। इसी तरह से प्लांट के लीव्स में स्टोमाटा होते हैं जो गैशियस एक्सचेंज के लिए रिस्पॉन्सिबल है, राइट? अभी क्या होता है, जैसे एग्जाम्पल ये प्लांट की लीफ है, लीफ का सेक्शन है, यहाँ पे स्टोमाटा है, यहाँ पे स्टोमाटा है, यहाँ पे स्टोमाटा है। तो बच्चों ये ओपनिंग्स जो है वो स्टोमाटा है। स्टोमाटा के अंदर ना यहाँ पे बहुत सारे एयर स्पेस होते हैं, यहाँ पे एयर चैम्बर होते हैं और ये चैम्बर आपस में कनेक्टेड होते हैं, ये आपस में, ताकि अंदर आया हुआ ऑक्सीजन, एयर स्पेस के थ्रू डिफ्यूज होता हुआ प्लांट के दूसरे पार्ट में पहुंच सके। तो अंदर की तरफ एयर स्पेस होती है विच हेल्प्स इन गैशियस एक्सचेंज, विच हेल्प्स इन इनटेक ऑफ ऑक्सीजन एंड लिबरेटिंग कार्बन डाइऑक्साइड फॉर रेस्पिरेशन। इवन इट हेल्प्स इन गैशियस एक्सचेंज ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस आल्सो। नाउ द नेक्स्ट पॉइंट गिवन हियर इज एरेटेड सॉइल। अगर एक ऐसी सॉइल है जो एरेटेड है, एरेटेड मतलब जिसमें सफिशियंट अमाउंट ऑफ एयर प्रेजेंट है, अगर एक एरेटेड सॉइल है जिसमें सफिशियंट अमाउंट ऑफ एयर प्रेजेंट है,